Okay, now let's start with lecture 6 of Computer Fundamentals. In this, let's start with this. A computer system includes software and hardware together to make it perform the required task. So what does this mean basically is a computer software is basically a combination of software and hardware which work together in combination so that they can perform some task. तो इसमें basically क्या कहा गया है, computer system जो होता है वो software और hardware को मिला के बनाया जाता है जो कि एक task perform कर सके. Okay? Then you have software is a collection of instruction and related data that tells a computer what to do and how to do. In other words, software is a conceptual entity which contains a set of instruction computer programs with associated documentation related to the operation of the data processing system. Whereas, computer hardware is a collection of electronic and other peripheral units which enables the software to perform desired operations. And there is important software known as operating system specially designed to establish the communication between various hardware devices and software loaded on a computer system. तो इसमें basically क्या कहा गया है कि computer system में आपका software installed रहते हैं और hardware होते हैं. Software जो होते हैं आपका जो computer system है उसको work करने में help करते हैं. सबसे important main software जो होता है वो कहलाता है operating system. Operating system is the main software of your computer which helps in the communication between various hardware devices and software loaded in your computer. So, operating system क्या करता है? आपका जो hardware है computer में, उसको link करता है आपके software से, जिससे कि आप अपना work कर सकते हैं computer पे. Okay, then you have a computer system is a programmable machine designed to perform arithmetic and logic operation to produce meaningful result in desired format. So basically, यहाँ पे कहा गया है, a computer system is a programmable machine designed to perform arithmetic and logical operation. तो computer जो है, जो उसमें एक programmable machine क्यों कहा गया है? इसको क्योंकि इसमें जितने भी आपके सॉफ्टवेयर्स हैं, जितने भी आपके एप्लीकेशन जो आप यूज करते हैं वो प्रोग्राम होके बनाए गए हैं. ओके, सो अ कंप्यूटर सिस्टम इज अ प्रोग्रामेबल मशीन डिजाइन टू परफॉर्म अर्थमैटिक एंड लॉजिक यूनिट. वो क्या करते हैं, आपके अर्थमैटिक और लॉजिक यूनिट लॉजिक ऑपरेशन जो होते हैं, अर्थमैटिक एंड लॉजिक ऑपरेशन जो होते हैं वो कैरी आउट करते हैं और आपको एक मीनिंगफुल रिजल्ट प्रोवाइड करते हैं. ओके, इन अ डिजायर्ड फॉर्मेट, किसी एक पैटर्न में. देन यू हैव द कंप्यूटर सिस्टम इज ब्रॉडली डिवाइडेड इनटू थ्री यूनिट. कौन से यूनिट होते हैं? थ्री यूनिट जिसमें कंप्यूटर डिवाइडेड होते हैं, इनपुट यूनिट, प्रोसेसिंग यूनिट एंड योर आउटपुट यूनिट. ठीक है, तीन जो आपके यूनिट होते हैं कंप्यूटर में, द थ्री यूनिट्स व्हिच आर देयर इन योर कंप्यूटर सिस्टम, दोज आर योर इनपुट यूनिट, प्रोसेसिंग यूनिट एंड योर आउटपुट यूनिट. इनपुट यूनिट हेल्प्स द यूजर टू एंटर रॉ डेटा एंड इंस्ट्रक्शन इनटू द कंप्यूटर सिस्टम. सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट परफॉर्म्स द रिक्वायर्ड ऑपरेशन एज पर द गिवन इंस्ट्रक्शन एंड एट द एंड आउटपुट यूनिट produces meaningful result in desired format for the user. अब आपको input unit क्या करता है, आपका जो user होता है, जो काम करता है computer पे, उसको कहते हैं user. User जो है information आपके computer को देता है, that is the raw data that is provided to the computer. Okay, and then आपका जो processing unit है, that is your central processing unit which is also known as your CPU. CPU जो होता है उसको process करता है, उसको manipulation, उसमें calculations, जितने भी उसमें logics होते हैं वो सब कुछ processes carry out करके आपको एक output देता है. Output means you get the result in the form of a printout or maybe on your screen or output from your speaker, audible output. Okay. Then you have, let us understand this concept with the help of
An example. What information will you require to calculate the amount to be paid to a shopkeeper for buying several pieces of branded pen? You will require its unit price and quantity procured by you. So, unit price and quantity will become the raw data to be entered. So, wo raw data kehlayega by you through the input unit. Now, you need to multiply both these values to know the amount to be paid to the shopkeeper. So, manipulation of these two values will become the operation. Okay, so the multiplication jo usme hua tha, wo aapka operation kehlayega, theek hai, which will be performed by the CPU, and the amount which is the result will be on the output unit of the computer system. Aur jo aapko output milega, jo result milega, wo aapke computer screen pe dikhega. That is your output. Okay, so you have your block diagram. I think I have already told you to draw this block diagram in your notebooks. So you have this again over here. This shows ki yahan pe aapka input hai. Input, that means the instruction that you are providing to the computer system. Okay, and then you have your CPU. Yahan pe sara processes, the calculation part is done out here. Okay, you have your ALU, that is your arithmetic and logic unit. You have your MU, memory unit. Okay, the control unit is used to control the flow of all the data. Then you have your storage in which the data is stored, and then after that you get the output. After the manipulation, after the processing part is done, you get the output. Jab aapka processing ho jata hai, kahan pe hota hai processing? Processing aapka hota hai CPU mein, central processing unit. To jab aapka processing carry out ho jata hai, uske baad aapko result milta hai in the form of an output on your computer screen. Aapke computer screen pe output dikhai deta hai. Okay, so the CPU is further divided into three parts, that is your control unit, arithmetic and logic unit, and memory unit. I must tell you that you should know all this, that CPU is divided into what part, kis kis part mein CPU divide hota hai, teen part mein divide hota hai, kaun sa, control unit, arithmetic and logic unit, and your memory unit. Okay, inside CPU, control unit act as a receptionist and a manager of the company. It receives each and every instruction from the user and coordinates between different parts of various parts to perform various operations. Arithmetic and logic unit acts as an accountant of the company, which performs all the mathematical logic calculation. And memory acts as a temporary storage of a company where small amount of data is stored while other operations are being performed. In addition to these units, a computer system also has secondary storage devices to hold or store large amount of data for later use by various applications running on it. Figure 1 illustrates the interconnection of these units and सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस. अब मैंने आपको बताया था पहले भी, ये वाला डायग्राम आपका इंटरकनेक्शन और फ्लो ऑफ डेटा शो करता है. ठीक है, इनपुट आपने दिया प्रोसेसिंग यूनिट में, प्रोसेसिंग यूनिट में आपके ALU एंड MU होता है जो कि आपका कैलकुलेशन में हेल्प करता है. देन यू हैव योर स्टोरेज यूनिट जहां पे आपका डेटा स्टोर होता है, एंड देन आफ्टर दैट यू गेट द आउटपुट. ओके, अब यहाँ पे आपका फर्दर है. नाउ यू मस्ट बी वंडरिंग हाउ यू कैन रिकॉग्नाइज दिस यूनिट इन द फॉर्म ऑफ रियल डिवाइसेस इन अ पर्सनल कंप्यूटर. अब आप सोच रहे होंगे आप इस डिवाइसेस को कैसे रिकॉग्नाइज कर सकते हैं इन योर कंप्यूटर सिस्टम. ओके, यू माइट हैव सीन अ डिवाइस हैविंग सेवरल बटन नोन एज योर कीज विद अल्फाबेट एंड नंबर. दीज डिवाइसेस आर नोन एज योर कीबोर्ड. आपके पास जो डिवाइस होता है कंप्यूटर से अटैच्ड, उसके ऊपर बहुत सारे कीज होते हैं, तो वो कौन सा होता है, सबको पता है इतना तो, कि दैट इज योर कीबोर्ड. ओके, विच एक्ट्स एज एन इनपुट डिवाइस फॉर योर कंप्यूटर. वो क्या होता है इनपुट डिवाइस, क्यों उसको इनपुट डिवाइस कहते हैं, क्योंकि आप उसमें कीज को प्रेस कर रहे हैं और कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, अल्फाबेट प्रेस कर रहे हैं, आप कुछ टाइप कर रहे हैं कंप्यूटर में, सो दैट इज द इंस्ट्रक्शन दैट यू आर प्रोवाइडिंग टू द कंप्यूटर, राइट. ओके, देन यू हैव which acts as the input device to your computer system. You must have also seen another oval-shaped device with two or three buttons in front. This device is known as your mouse. So you have the other input device that you have is the oval-shaped one, that is your mouse, which can have two or three buttons on it. Okay.
विच इज़ ऑल्सो एन इनपुट डिवाइस फॉर द कंप्यूटर एंड इट इज़ ऑल्सो एन इनपुट डिवाइस. वाई आप क्लिक करते हैं स्क्रीन पे कहीं पे भी तो दैट इज ऑल्सो एन इनपुट. आप इंस्ट्रक्ट कर रहे हो कंप्यूटर कि आपका पर्टिकुलर फोल्डर खोलिए, है ना. सो दैट इज द इंस्ट्रक्शन दैट यू आर प्रोवाइडिंग टू द कंप्यूटर टू ओपन द पर्टिकुलर फोल्डर, राइट. फर्दर यू कैन सी अ वर्टिकल स्टैंडिंग हॉरिजॉन्टल प्लेस बॉक्स केस विद एन ऑफ ऑन रीसेट बटन. दिस कैबिनेट केस इज नोन एज योर सीपीयू ऑल्सो. ओके, यहाँ पे आपकी कंप्यूटर सिस्टम के पास एक कैबिनेट होता है आपके पास साइड में जो हॉरिजॉन्टल स्टैंडिंग पोजिशन में रहता है जिसमें आपके ऑन एंड ऑफ बटन होता है और रीसेट का बटन होता है. रीसेट मतलब आपको फिर से कंप्यूटर को बिगिनिंग पे ले जाना है स्टार्टिंग पोजिशन में. ओके, सो बेसिकली रीसेट बटन से आपका कंप्यूटर ऑफ नहीं होता है. ऑफ मतलब टर्न ऑफ कर देना, बंद कर देना. बंद नहीं होता है बट आपका रीसेट बटन से आपका कंप्यूटर रीस्टार्ट हो जाता है फ्रॉम द बिगनिंग. ओके, सो यू हैव दिस बटन ऑन योर सीपीयू द कैबिनेट एंड विच ऑल्सो कंटेन्स प्लेसेस टू होल्ड स्टोरेज डिवाइसेस सच एज योर हार्ड डिस्क टू होल्ड लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा इंस्ट्रक्शन एंड कॉम्पैक्ट डिस्क डिजिटल वर्सटाइल डिस्क एंड ब्लूरे डिस्क drivers to keep data on the portable disk. Okay. यहाँ पे ना आपका जो कैबिनेट होता है इस कैबिनेट में आपके पास जो है स्लॉट्स होते हैं अलग अलग. स्लॉट्स में आप जैसे हार्ड डिस्क होती है आपकी वो या कॉम्पैक्ट डिस्क होती है. फ्लॉपीज के बारे में तो आपको इतना नहीं पता होगा अब बट आपके पोर्ट्स लगे होते हैं आपके पेन ड्राइव कनेक्ट करने के लिए. सो ये सारा का सारा चीजें आपका सीपीयू में होता है. ओके, विच इज ऑल्सो यूज एज ओके देन यू हैव पोर्टेबल डिस्क. ओके, यहाँ पे जो है आपका प्रोसेसर भी होता है. लेट मी टेल यू कि आपका जो कैबिनेट होता है उसके अंदर आपका प्रोसेसर होता है. प्रोसेसर में आपके सारी प्रोसेसिंग होती है. ओके, देन वन ऑफ द मोस्ट कॉमन आउटपुट डिवाइस इज LCD स्क्रीन एंड यू हैव योर मॉनिटर, राइट. मॉनिटर में आपको क्या दिखता है? रिजल्ट. यू गेट द रिजल्ट ऑन द स्क्रीन, सो दैट इज योर मॉनिटर. सो मॉनिटर इज एन आउटपुट डिवाइस क्योंकि आपको आउटपुट मिल रहा है वहां से. Which is used as output unit to display the result coming out from the computer. The computer system may also have some more additional devices connected with it, which acts as an input and output devices as per the requirement of the individual work. Some of the input and output devices are listed over here. You have your mic. Okay, यहाँ पे आपका list हो रखा है input and output devices. यहाँ पे किस purpose से वो है और उसकी requirement क्या है. First क्या है यहाँ पे mic. MIC. तो पर्पज क्या है? यूज टू टेक द ऑडियो इनपुट. आप माइक में स्पीक करते हैं दैट इज योर ऑडियो और इनपुट है वो आप कंप्यूटर को दे रहे हैं वो. सो दैट इज एन इनपुट. टू रिकॉर्ड नर्सरी राइम्स इन द सिस्टम यू कैन एक्चुअली रिकॉर्ड द नर्सरी राइम्स और यू कैन इवन रिकॉर्ड योर स्पीच एनीथिंग. ओके, देन यू हैव योर स्कैनर. स्कैनर यूज टू एक्सेप्ट डिजिटल इनपुट फ्रॉम द पेपर पिक्चर इमेज एंड डॉक्यूमेंट. स्कैनर किस लिए होता है? आप स्कैन करते हैं कोई डॉक्यूमेंट बट उसका जो इमेज जो स्कैन करके आपके स्क्रीन पे आता है कंप्यूटर पे वो क्या है? इनपुट ही तो है. आपने एक इनपुट दिया कंप्यूटर को, है ना. सो टू स्कैन अ पिक्चर दैट इज टू बी इंक्लूडेड एज एन असाइनमेंट. यू कैन आप अपना असाइनमेंट बनाते हैं तो आप उसको स्कैन करते हैं सो दैट यू कैन गेट द पिक्चर ऑफ दैट ऑन योर कंप्यूटर सिस्टम. Then you have your camera used to accept images, video, input. अब कैमरा होता है. कैमरा क्या करता है? आपका फोटो क्लिक करता है या वीडियो बनाता है, right? That is also an input. To take pictures of student for identity card. ID cards बनते हैं आपकी फोटोग्राफ्स क्लिक होती है वो भी कैमरा से क्लिक होती है. So this is an example for that. Then you have your barcode reader used to read the barcode. Barcode reader आपने देखा होगा जब आप किसी मॉल वगैरह में जाते हैं. You have that small scanner that they hold in their hand. और वो barcode जो होता है आपके जो आपने purchase किया होता है stuff उसके ऊपर एक barcode होता है वर्टिकल लाइन्स ब्लैक कलर की. सो वो उसको स्कैन करते हैं तो उनके सिस्टम में प्राइस लिखा हुआ जाता है. दैट इज द barcode reader. ओके, so that is also an input device. To read barcode present on the books that you have issued. Then you have your printer used to print the output on paper. Printer से क्या मिलता है आपके पास? Output आता है. आप अपना चीजें जितना भी आपने type किया है आपके images हैं या आपने जो project बनाया है वो आपको print out output के form में आ जाता है. To print an assignment on the paper. Then you have your speaker. Speaker is an ऑडियो आउटपुट. ओके, स्पीकर से क्या मिलता है आपको? ऑडियो लिसन करने के लिए मिलता है आपको. सो यू हैव योर ऑडियो आउटपुट टू लिसन द नर्सरी राइम्स और एनी स्पीच यू वांट टू लिसन और इफ यू आर टॉकिंग टू समवन यू कैन जस्ट लिसन टू द वॉइस विद द हेल्प ऑफ द स्पीकर, राइट.
So now you have your memory unit. The memory unit of CPU is further divided into two components. One is known as your random access memory, and to take care of the intermediate storage of data while working on a computer system, and another read-only memory, that is your ROM, to keep the essential instruction written and stored by the manufacturer to load operating system and take care of basic input and output operation, also referred to as BIOS, that is basic input output system. BIOS का full form आपको याद रखना है, that is your basic input output system. अब ये लोग बोल रहे हैं कि आपकी जो memory unit होती है, memory unit भी आपकी दो part में divided, that is your random access memory RAM and ROM, that is your read only memory. अब आपका जो है random access memory क्या है? रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या होता है? आप जब कंप्यूटर पे काम करते हैं उस टाइम आपके लिए एक टेम्पररी स्टोरेज बनाया जाता है. वो टेम्पररी स्टोरेज कहाँ पे होता है? रैम के थ्रू होता है, राइट? सो टेक केयर ऑफ द इंटरमीडिएट स्टोरेज ऑफ डेटा व्हाइल वर्किंग ऑन अ कंप्यूटर सिस्टम. सो कंप्यूटर सिस्टम पे जब आप काम करते हैं तो एक टेम्पररी फाइल स्टोरेज फाइल बनती है, दैट इज डन विद द हेल्प ऑफ योर रैम, दैट इज योर रैंडम एक्सेस मेमोरी. एंड यू हैव योर रॉम टू कीप द एसेंशियल इंस्ट्रक्शन रिटन एंड स्टोर्ड बाय द मैन्युफैक्चरर टू लोड सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम एंड टेक केयर ऑफ द बायोस. अब यहाँ पे जो आपका रॉम होता है, जब आप स्टार्ट करते हैं पीसी तब आप देखते होंगे कि कुछ कुछ लिखा हुआ आता है, दैट इज द बूट सेक्शन, दैट इज कॉल्ड एज बायोस. तो रॉम वहां पे यूज होता है, ठीक है, वो सब डेटा को स्टोर करने के लिए. इन द कंप्यूटर डेटा इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ बिट्स एंड बाइट्स, एंड बिट इज द स्मॉलेस्ट स्टोरेज यूनिट. 8 बिट्स कंबाइंड टुगेदर फॉर्म अ सिंगल बाइट व्हिच इन टर्न रिप्रेजेंट अ सिंगल कैरेक्टर. लेट अस सी एन एग्जांपल. इफ द नेम रवि इज required to be stored in computer, it will need 4 bytes in the computer memory. The following table will represent the computer represent other higher units in the computer memory. So aapka jo dusri units hoti hai wo hoti hai kilobyte. 1 kilobyte is equal to 1024 bytes. Okay, then you have your megabyte. Megabyte is 1024 kilobyte. Gigabyte is 1024 megabyte, and terabyte is 1024 gigabyte, right? अब यहाँ पे आपके पास है रैम एंड रोम. रैम एंड रोम कंस्टिट्यूट द प्राइमरी मेमोरी. इसको क्या कहा जाता है? प्राइमरी मेमोरी. रैम और रोम जो होता है प्राइमरी मेमोरी कहलाते हैं. नाउ लेट अस डिस्कस इन डिटेल अबाउट द वेरियस सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस. देयर आर दीज आर यूज्ड टू स्टोर लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा परमानेंटली ऑन कंप्यूटर. दैट इज द डेटा इज रिटेन even when the system is switched off. Hard disk is one of the most important secondary storage devices which is used to store operating system, office application, utility, software and user data, etc. Apart from the hard disk, one can always use additional portable storage devices such as your compact disk, digital versatile disk, that is your DVDs, Blu-ray disk or your pen drives or your memory sticks. ओके अब आपकी प्राइमरी स्टोरेज तो हो गई है रैम एंड रोम. आपकी सेकेंडरी स्टोरेज क्या होती है? सेकेंडरी स्टोरेज वो होती है जिसमें आप अपना डेटा परमानेंटली स्टोर कर सकते हैं. परमानेंटली स्टोर करने का मतलब जैसे कि आपने सीडी में स्टोर कर दिया, या आपने पेन ड्राइव में स्टोर कर दिया, या आपने हार्ड डिस्क में स्टोर कर दिया. ओके सो यहाँ पे आपका जो भी डेटा है वो परमानेंटली स्टोर रहेगा. सो दीज आर योर सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस. ओके जो कि यहाँ पे नाम आपका लिख रखा है कॉम्पैक्ट डिस्क, पेन ड्राइव और योर हार्ड डिस्क एंड योर मेमोरी स्टिक्स. दीज आर द एग्जांपल ऑफ योर स्टोरेज डिवाइसेस. फिर आपका आता है नाउ लेट अस कनेक्ट चेक द कनेक्शन बिटवीन वेरियस पार्ट ऑफ द पर्सनल कंप्यूटर. ट्राई टू लोकेट ऑल द सॉकेट्स और पोर्ट्स व्हिच आर प्रेजेंट बिहाइंड द सीपीयू कैबिनेट एज शोन इन द फिगर. सम ऑफ द कॉमन सॉकेट्स एंड पोर्ट्स आर power sockets for connecting power cable, personal system 2, that is your PS2, ports for connecting mouse and keyboards, and universal serial bus, that is your USB, for connecting USB devices such as mouse, keyboard and printer. अब यहाँ पे आपको दिखाया गया है इस डायग्राम में कि अलग अलग पोर्ट में आपके क्या क्या आप कनेक्ट कर सकते हैं. द फर्स्ट थिंग ओवर हियर यू सी इज द पावर सप्लाई. यहाँ पे जो बिगर वाला ये
स्लॉट दिखाया गया है, दैट इज योर पावर सप्लाई के लिए, आपका जो इलेक्ट्रिसिटी जिस केबल के थ्रू आपके कंप्यूटर पे आती है वो यहाँ पे कनेक्ट होता है, जिससे आपका कंप्यूटर ऑन होता है, टर्न ऑन होता है और उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड होती है, दैट इज योर पावर सप्लाई. देन यू हैव योर PS2 स्लॉट्स. PS2 स्लॉट में क्या होता है आपका, कनेक्ट माउस एंड योर कीबोर्ड. फिर यहाँ पे सीरियल पोर्ट्स आते हैं जहां पे आपका कनेक्ट होता है आपका VGA वीडियो, एंड सीरियल पोर्ट्स में क्या आता है आपका स्क्रीन कनेक्ट होता है. देन यू हैव योर पैरेलल पोर्ट्स, यहाँ पे भी आप स्क्रीन कनेक्ट कर सकते हैं. USB पोर्ट्स आर दी वंस फॉर योर पेन ड्राइव, या फिर USB अगर आपका माउस USB है उसका कनेक्टिंग आगे से कनेक्टर जो है USB वाला है तो आप यहाँ पे USB पोर्ट में कनेक्ट कर सकते हैं. देन यू हैव योर RJ45 NIC, ये आपका होता है जो आपका नेटवर्किंग का वायर होता है वो कनेक्ट करने के लिए, ठीक है. देन यू हैव योर ऑडियो जैक्स, यहाँ पे आप अपना हेडफोन का जो जैक्स होते हैं वो कनेक्ट कर सकते हैं. ओके, एंड यहाँ पे लास्ट वाला जो है 56K मॉडम, ये आपके मॉडम के लिए होता है. सो इस तरीके से आप इस, अब आपको क्या करना है, यू हैव टू जस्ट ड्रॉ दिस डायग्राम, कैबिनेट CPU कैबिनेट बैक पैनल इन योर नोटबुक फॉर योर होमवर्क, एंड देन यू कैन जस्ट मूव फॉरवर्ड एंड यू हैव ऑल दिस पोर्ट्स एंड केबल, फायरवेयर पोर्ट्स एंड केबल एंड ईथरनेट पोर्ट्स एंड केबल, ये आपको अलग अलग टाइप के पोर्ट्स एंड केबल्स दिखा रखे हैं, ठीक है. आप बस इसके डायग्राम को देख सकते हैं. USB यूनिवर्सल सीरियल बस इस टाइप के होते हैं. पोर्ट इज अ स्टैंडर्ड केबल कनेक्शन इंटरफेस अवेलेबल ऑन पर्सनल कंप्यूटर एंड सम अदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस फॉर डेटा कम्युनिकेशन. USB पोर्ट्स अलाउ स्टैंड अलोन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस टू बी कनेक्टेड विद द हेल्प ऑफ केबल टू द कंप्यूटर. USB पोर्ट्स कैन ऑल्सो सप्लाई इलेक्ट्रिक पावर अक्रॉस द केबल टू डिवाइसेज विदाउट देयर ओन. सो यहाँ पे क्या होता है, पिंस कितने होते हैं इसमें, 4 स्टैंडर्ड पिंस, दैट समथिंग लाइक इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग IEEE का फुल फॉर्म, स्टैंडर्ड इन 1990. ओके, सो ये आपके होते हैं USB यूनिवर्सल सीरियल बस, जो आपके USBs कहलाते हैं, जो आपके कनेक्ट करते हैं आपके पेन ड्राइव्स कनेक्ट कर सकते हैं आप इसमें, और यू कैन जस्ट कनेक्ट योर माउस और कीबोर्ड. देन यू हैव योर पोर्ट केबल, ये आपका अदर, इसको कहते हैं फायरवेयर्स, इस टाइप के पोर्ट्स होते हैं, आप डायग्राम में देख सकते हैं. और यहाँ पे आपके हैं ईथरनेट पोर्ट यूज टू कनेक्ट कंप्यूटर एंड अदर डिवाइसेस फ्रॉम द कंप्यूटर नेटवर्क, ये आपकी नेटवर्किंग के लिए यूज होते हैं, ठीक है. देन यू हैव योर असाइनमेंट. अब वॉट यू हैव टू डू इज यू हैव टू परफॉर्म द एक्टिविटीज. एक्टिविटीज आर फर्स्ट वन, आइडेंटिफाई मॉनिटर स्क्रीन CPU कीबोर्ड माउस एंड प्रिंटर. Then, second, distinguish between common input-output port and connectors. आपको इसमें difference लिखना है, इसको आपको अपनी copies में draw करना है, notebooks में. And then you have your third, connect the cable to the parts of the computer. आप जो cable है, वो आप different parts of the computer पे कैसे connect करते हैं. Then you have to classify the given input-output devices. Input-output devices आपको यहाँ पे define करना है. Then you have your questions. What is input unit of a computer system? What is output unit of a computer system? What is the job of control unit inside CPU? What is the job of arithmetic logic inside logic unit inside CPU? Name 4 input devices and write the type of input that can be entered through them into a computer system. Name 4 output devices and write the type of output that can exhibit through them. अब आपको ये question answer अपने notebook में करने हैं, okay? And if any time you face any sort of problem, if you are not able to do any question, you can just contact me and I'll help you, I'll guide you to do the work. Okay, now I'll see you in the next lecture.